ਇਹ ਆ ਜੀ ਮੇਰਾ ਸਾਦਾ ਤੇ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਵਿਲੇਜ ਯਾਨੀ ਕਿ ਗਾਉਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਿੰਡ। ਭਾਈ ਭਾਵੇਂ ਸਿੰਪਲ ਆ ਭਾਵੇਂ ਸਾਦਾ ਵਾ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਸਕੂਨ ਇੱਥੇ ਲੱਭਦਾ ਨਾ, ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀ ਪਾਂ ਟੀ ਟੂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਸਿਰ ਦੁਖਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਸਕੂਨ ਆ, ਸਕੂਨ। सोना ना माशाल्लाह। कमेंट दे विच दसना। अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ अतीक रहमान और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रहमान फार्म। अल्लाह की रहमत करम और शुक्र के साथ आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। अभी इस वक्त मैं मौजूद हूँ अपने खेत में और ये देखें माशाल्लाह मेरे गंदम के सिटने कितने ज़बरदस्त तैयार हो गए हैं। अब इसमें बहुत ज़बरदस्त दाने वगैरह बन गए हैं। अभी मैं बैठा हूँ अपने खेत में। अभी मैंने पानी लगाया है, उनको टमाटर वगैरह लगाए हुए थे मेरी, उनको पानी लगाया है। और लहसुन लगा हुआ था मेरा जीवन, उसको पानी लगाया है। और ये मेरे पीछे कैनोला पड़ा है मेरा। इनको 1-2 दिन धूप लग जाएगी, इसके बाद इनमें से हम दाने वगैरह निकाल लेंगे। और यहाँ पे मेरे ऊपर ना इधर दरख्त के कोयल बोल रही है, बैठी है दरख्त के ऊपर, शहतूत के दरख्त के ऊपर। आवाज़ आ रही होगी आपको। बड़ी खूबसूरत आवाज़ है यहाँ पे, बिल्कुल शोर नहीं है, इतना सुकून है यहाँ पे। और अभी आज धूप भी सही निकली हुई है तेज़ वाली, और मैं बैठा हूँ शहतूत की छाँव के नीचे। इधर मेरे इस साइड पे भी गंदम है और मेरे पीछे भी गंदम है। इस साइड पे कैनोला लगा हुआ है और इधर इतना सुकून, बहुत ही सुकून है यहाँ पे। नेचर की आवाज़, परिंदों की आवाज़ें आ रही हैं। जो मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अभी बस कुछ दिनों तक गंदम की हार्वेस्टिंग शुरू हो जाएगी, गंदम की कटाई वगैरह करेंगे और इसके बाद फिर हमारे थ्रेशर वगैरह लगवाएंगे। और ये देखें, ये गंदम इस साइड पे जो है ना बिल्कुल गोल्डन हो गई है और ये सब्ज़ है ज़्यादातर, अभी कहीं कहीं सब्ज़ है और कम हिस्से पे ना गंदम पक रही है। अभी मैं जाने लगा हूँ अपने चाचू के पास, वो लोग गंदम की कटाई कर रहे हैं तो उनके पास जाते हैं, चक्कर लगाते हैं उनके पास। ये देखें, ये आलू बुखारे का पौधा लगा हुआ है, इसके ऊपर इस दफ़ा पहली दफ़ा फल लगा है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे फल लगा हुआ होगा, ये देखें ये फल लगा हुआ है, और भी लगे हुए हैं यहाँ पे, लेकिन इसकी दफ़ा पहली दफ़ा फल लगा है इसके साथ। और पीछे आवाज़ आ रही है कोयल की, बड़ी खूबसूरत आवाज़ है। अभी चलते हैं अपने चाचू के पास, चलते हैं, वो लोग गंदम की कटाई कर रहे हैं और आपको भी दिखाते हैं जाके। अस्सलाम वालेकुम चाची, कणका हाथ शुरू लग गया हमारा लगना है, कणका हाथ लग गया। अस्सलाम वालेकुम। हाँ बाबा, कणका हाथ ला देता ही, तेरी तो पक गई यार, सीधी ताले सावी खली है। हाँ ते तेरी जा हले सी नहीं पई तलो ते ओ मेहर के दिया भाई वाह, पतला लगा जी में भाई। अभी कैनोला जो हमने काटा था ना पिछले दिनों, हार्वेस्ट किया था, उसको काट के अब धूप लगी है तकरीबन उसे, तो अभी उसकी कुटाई की है। कुटाई करके अब ये मेरे पास है, अब इसको मैं छान रहा हूँ। ठीक है, ये नीचे इस तरह ये बीज अलग कर देंगे, अलग हो जाएंगे। फिर इनको एक दफ़ा छान के अच्छी तरह, और ये दाने फिर हम लेके जाएंगे ऑयल निकलवाने के लिए। जब ये अच्छी तरह खुश्क हो जाएंगे उसके बाद ये मैंने कुछ कर दिया, ये पड़ा है ये सामने, मैं आपको दिखाता हूँ नज़दीक से। ये देखें, ये माशाल्लाह कैनोला, इसमें से निकलता है ऑयल जो हम घर इस्तेमाल करते हैं कुकिंग के लिए, बिल्कुल खालिस प्योर, और ये ऑर्गेनिक है बिल्कुल। इसको मैंने कोई खाद वगैरह नहीं लगाई।
कोई खाद नहीं है इस पर, कोई स्प्रे नहीं है। अब ये देखें इस तरह निकल रहे हैं, इसके ऊपर से ये अलग हो जाएगा। ये इसके बाद नंबर होगा हमारी गंदम का। तकरीबन गंदम को अभी 10-15 दिन लग जाएंगे। अभी इसको करते हैं करके और फिर चलते हैं घर। शाम का टाइम हो गया, असर का टाइम होने वाला है। तो ये थोड़ा सा मैंने किया है क्योंकि ये खुश्क हुआ था ये वाला कुछ, अभी वो बाकी वो उधर पड़ा हुआ है, ये देखें सामने। इसको फिर बाद में करेंगे।